हेलो दोस्तों, एक इलेक्ट्रॉनिक बार में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो ये रामसन्स का हमारे पास सेटअप बॉक्स आया है जो कि इसमें आवाज़ नहीं आ रही है, तो मैं दिखा रहा हूँ आपको इसे। सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा इसमें हमारा अभी ये बंद है, तो हमारे इसमें जितने भी बटन रहते हैं वॉल्यूम के वो है। ठीक है, तो मैं इसे चालू करके दिखा रहा हूँ आपको सीरीज बोर्ड में। तो आप सीरीज बोर्ड में चेक करना है इसे, क्योंकि कभी कुछ दिक्कत और लगे तो इस वजह से। ठीक है, तो हमारा ये सब चीज़ ओके है। और बस इसमें हमारी क्या दिक्कत है पहले मैं दिखा देता हूँ आपको, ऑडियो वीडियो की लीड लगा के सब चीज़ चैनल वैनल की। ठीक है, तो फिर मैं आपको केबल लगा के दिखाऊंगा। और गाइस हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, कर रखा तो बहुत अच्छी बात है। और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, जिससे कि आपको इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड न्यू वीडियो मिलती रहे डेली। तो हम इसमें लगा लिए हमने ये लीड ऑडियो वीडियो की, फिर लगाते हैं हम इसमें केबल। ठीक है, जिससे कि हमारा चल जाए ये। तो हमें इसे केबल को लगाना होगा। तो मैंने एक हाथ में कैमरा पकड़ रखा है, इस वजह से दिक्कत हो रही है थोड़ी सी। तो मैंने ये केबल लगा चुका हूँ। ठीक है, तो फिर मैं आपको टीवी की तरफ दिखा देता हूँ। तो हमारे ये तो ओके है। फिर हमारे एलसीडी की तरफ है, तो ये हमने आउटर लगा रखा है जिससे कि हमारा इसमें सपोर्ट कर जाए, इस वजह से। ठीक है, तो हमारी आवाज़ आ नहीं रही है, देख सकते हो गाइस, इसमें हमारी आवाज़ आ नहीं रही है। तो पिक्चर सब चीज़ ओके है। तो मैं जैसे इसे हटा देता हूँ और दूसरे में इसमें लगा देता हूँ मैं कन्वर्ट में, कनेक्टर जो रहते हैं हमारे उसमें भी लगा के देख लिया है। और आवाज़ भी मैं आपको बढ़ा के दिखा रहा हूँ। ठीक है, आवाज़ भी मैं बढ़ा के दिखा रहा हूँ। तो इसमें आवाज़ भी हमारे सही काम कर रही है, बस हमारी आवाज़ ही नहीं आ रही है। ठीक है, तो पिक्चर सब चीज़ आ रही है इसमें। आवाज़ जैसे मैं बढ़ा रहा हूँ आप देख सकते हो। ठीक है, ये आवाज़ बढ़ रही चुकी है इसमें। ठीक है, तो देख सकते हो गाइस, आवाज़ हमारी फुल है। तो इसमें आवाज़ जब भी नहीं आ रही है, तो इसे देखते हैं हम खोल के क्या दिक्कत इसमें। तो सारी चीज़ खोल लेंगे एक एक करके। तो हमारे जितने भी पेज है इसमें सब चीज़ खोल लेंगे। फिर हम इसका सप्लाई को चेक करेंगे। सप्लाई में वो कार्ड में हमारे जो सी आईसी रहती है उस पर हम हीट सिंक मार के देखेंगे या हम उसे बदल लेंगे। ठीक है, तो मैं इसे खोल के दिखा देता हूँ कौन सी हमारी आईसी रहती है ऑडियो की कार्ड में। सप्लाई में हमें कुछ भी नहीं करना है, बस सप्लाई में हमें वोल्टेज चेक करनी है कितनी आ रही है। प्रॉपर आ रही होगी तो हमारी सही है, जितनी वोल्टेज हमारी लिखी रहती है, जितनी मैंने बताई भी थी वीडियो में, आप वीडियो देख सकते हो जाके। तो हमने ये खोल चुके हैं हम इसे। तो इसे अच्छे से जोन सा मैं काट के दिखा रहा हूँ आपको, आईसी जहाँ पे लगी रहती है इसमें कार्ड में, सब आईसीओ को और कैपेसिटर के ऊपर जितनी भी धूल है उसे अच्छे से तरीके से सफा कर लेंगे। थिनर से भी कर सकते हो, अगर आपको पास थिनर है तो ऐसे भी कर सकते हो जैसे मैं दिखा रहा हूँ आपको। ठीक है, बगैर थिनर के भी आप कर सकते हो। तो हम इसे सारे तरफ से इसे अच्छे से सफा कर लेंगे और बाहर निकाल लेंगे इसे। सफा करने के बाद अगर चलता है तो ठीक है, फिर ना तो आईसी बदलनी पड़ेगी हमें, वैसे ऐसे उसमें हमें आईसी बदलनी पड़ती है। तो अच्छी तरीके से हम इसे सफा कर लेंगे सारे को। तो सारी आईसी पे हम अच्छे से बुरुश मार लेंगे। और जो उनसे हम इस पे हीट सिंक देते हैं वो देते हैं हम इस पे चिप आईसी पे। ठीक है, तो आपको जो करना है इस पे आईसी को आपको निकालना होगा। जिधर मैं आपको बुरुश से आपको सफा करके दिखा रहा हूँ, अभी दिखाऊंगा आपको। जिधर मैं ये वाली आईसी जो रहती है ये हमारी ऑडियो वीडियो की वो ऑडियो की रहती है। ठीक है, कैपेसिटर के बराबर में, छोटा सा कैपेसिटर रहता है उसके बराबर में हमारी 6 की 8 की हमारी ये आईसी रहती है। 8 की पिन की रहती है, जो पिन आउट रहती है इसकी 8 पिन रहती है। तो ये हमारी 8 पिन की रहती है आईसी, तो वो ख़राब हो जाती है तो उसे हम बदल लेंगे। ये हमारे बदल जाती है आईसी। कोई सा पुराना कार्ड पड़ा हो उसमें से निकाल के लगा सकते हो आप। तो हम इसके वायर भी हटा लेंगे। और ये हमारे 6283 आईसी इस वजह से लगा रखे क्योंकि हम इसमें अलग से स्पीकर चला सकें 6283 आईसी में। तो इसे भी हम कार्ड को अच्छे तरीके से खोल लेंगे और जहाँ पे हम केबल लगाते हैं उसे भी खोल लेंगे, उसके वार्सल जो रहते हैं हमारे उसे भी खोल लेंगे। फिर देखते हैं हम आईसी हटाते हैं और आईसी हटाने के बाद फिर इसे चालू करके देखते हैं कि हमारा सही है या नहीं है। तो मैं आईसी हटाने का तरीका भी बताऊंगा, आईसी हम कैसे हटा सकते हैं अगर आपके पास हीट मशीन नहीं हो तो, हीट सिंक जो रहती है हमारी हीट सिंक मशीन नहीं हो तो कैसे हटा सकते हैं हम इसे आईसी को। जो हमारी आईसी रहती है ये छोटे वाली
ऑडियो की इसे। तो मैंने ये बाहर निकाल चुका हूँ इसे, कार्ड को। फिर अच्छी तरीके से हम इसे पहले पेस्ट लगाएंगे चारों पिन पे, 8 पिन पे इसके दोनों तरफ, जो 4 इधर रहती है और 4 इधर। ब्लेड की सहायता से या पेचकस की सहायता से आप इसे लगा सकते हो पेस्ट को। ठीक है, पेस्ट लगाने के बाद आपको आयरन से हल्का हल्का से इसे, जैसे मैं दिखाऊंगा अभी आपको, पहले मैं पेस्ट लगा लेता हूँ। पेस्ट लगाने के बाद फिर दिखाऊंगा आपको कैसे हमें निकालनी है आईसी को। और गाइस ये जो सा हमारा जो ये आईसी रहती है, अगर आपके इस पर जब भी नहीं आए, जैसे कि हमारी ऑडियो रहती है, तो ऑडियो हमारे जब भी ना आए तो फिर हमें क्या करना चाहिए मैं अभी आपको बताऊंगा। पहले मैं आपको आईसी निकालने का तरीका बता देता हूँ, आईसी हमें चेंज कैसे करनी चाहिए। और आईसी हमें इस वजह से चेंज करनी पड़ती है क्योंकि हमारी ऑडियो आती नहीं है बिल्कुल भी। तो आप आईसी बदल के देख सकते हो। अगर आपकी आईसी में कुछ दिक्कत हो तो आपकी आईसी ख़राब हो जाती है, उसमें जो हमारी ऑडियो की आईसी रहती है। ठीक है, आवाज़ नहीं आती जैसे मैंने अभी आपको दिखाया था। तो मैं इस आईसी को निकाल लूँ, तो दूसरे एंगल से दिखा देता हूँ आपको आईसी निकालने का तरीका। तो आपको चिमटे की सहायता से पकड़ना है और जहाँ पे उसकी पिन रहती है आईसी की, वहाँ पे आयरन को जमा के रखना होगा, तो ये अच्छी तरीके से निकल जाती है ऐसी। तो ये हमारी जो आईसी रहती है, अभी मैं आपको दिखा दूँ, ये हमारी 4558 आईसी रहती है। उनसे मैं दिखा रहा हूँ आपको, मैं आपको इसमें ये पोस्टर भी लगा के दिखा रहा हूँ, 4558 UTC। ठीक है, तो ये हमारी 4558 आईसी रहती है। तो इसकी आप पिन आउट आप गूगल पे भी देख सकते हो, वैसे मैं इसमें दे दूंगा आपको पिन आउट इसकी कौन कौन सी रहती है हमारी। ठीक है, तो ये अच्छी तरीके से हम जहाँ से हमें ये निकली आईसी वहाँ से हम प्रिंट छपा कर लेंगे अच्छी तरीके से। तो फिर दूसरी रिप्लेस करेंगे आईसी को, दूसरी को डालेंगे इसे निकालने के बाद दूसरे कार्ड में से। ठीक है, जहाँ पे हमारे प्रिंट रहते हैं उन्हें अच्छे तरीके से हम छपा कर लेंगे। छपा करने के बाद फिर हम इस आईसी को बारीक आयरन से हमें लगाना होगा, जिससे कि हमारा वहाँ तक आयरन पहुँच जाए। और हमारा पेस्ट लगा के या हमारा हल्का सा सोल्डर लगा के आप उसे लगा सकते हो वहाँ से छपा करने के बाद थिनर से। ठीक है, जैसे मैं दिखा रहा हूँ आपको, थिनर से भी आप छपा कर सकते हो वहाँ से। तो अच्छी तरीके से हमारे प्रिंट्स छपा हो चुके हैं। तो ये हमारी पहले वाली आईसी थी जो उनसे मैं दिखा रहा हूँ आपको, इसे अलग रख लेते हैं। और ये दूसरे वाली आईसी है, दूसरे मैंने कार्ड में से निकाल रखी थी ये। तो इसे ऐसे ही डाल देंगे जैसे निकाल ली थी। और इसका हमारा सीधा और उल्टे का कहाँ से पता चलता है, इसमें आप देख पा रहे होंगे एक होल है, तो उसमें हमारा उधर से हमारा सीधा रहता है 1 2 3, और दूसरी यू टर्न लेके हमारा वहाँ से पिन आउट हमारी स्टार्ट हो जाती है दूसरी साइड से। उसके ऊपर मैं वीडियो बना दूंगा हमारी पिन आउट कैसी रहती है, इसमें किधर से हमें स्टार्ट करना चाहिए, इनमें गिनने का तरीका कैसा होना चाहिए। तो मैं पहले इसे आईसी को लगा के दिखा देता हूँ। और गाइस कल को हमारी वीडियो आ जाएगी जो से हमारे पंखे की बाइंडिंग की बता रहा था मैं, पार्ट 2, तो कल हमारे चैनल पर डल जाएगी, उसे देख लेना। ठीक है, तो पहले मैं आपको यही दिखा देता हूँ आईसी डाल के, फिर उसके बाद देखते हैं हम इसमें ऑडियो वीडियो की लीड लगा के कि हमारी आवाज़ आ चुकी है या नहीं। तो चिमटी से पकड़ना होगा, और जहाँ पे उसके पिन आउट रहते हैं, जो थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूँ मैं, जहाँ से हमारे पिन आउट रहते हैं उधर से हमें एक एक करके हमें जमाना होगा प्रिंट पे। ठीक है, जैसे मैं दिखा रहा हूँ आपको। तो आईसी निकालने का तरीका यही है, आईसी इसी तरीके से निकल जाती है। तो हम आईसी को ऐसे डाल देंगे और फिर इसे चेक करेंगे हमारे इसमें केबल लगा के और हमारी ऑडियो वीडियो की लीड लगा के। ठीक है, तो ये हमारी आईसी डल चुकी है, अच्छे तरीके से डल चुकी है। उसे आप सफा कर सकते हो क्योंकि इसमें पेस्ट लग जाता है। तो इसे ऐसे इसमें डाल सकते हो आईसी को। ये 8 पिन की आईसी रहती है हमारी। तो ये हमारी रेजिस्टेंस भी हट गई थी क्योंकि आईसी हटाने के बाद हमारे रेजिस्टेंस पे भी हमारा वो लग जाता है, तो हम इसे रेजिस्टेंस को ऐसे लगा लेंगे
ठीक है, वहाँ पे जहाँ पे हमारी सीधी थी रेजिस्टेंस, तो वहाँ पे हमें चिमटी से रोकना पड़ेगा और रेजिस्टेंस को अच्छी तरीके से लगाना पड़ेगा, क्योंकि रेजिस्टेंस के बगैर उसमें भी हमारा काम रहता है, जो उनसे हमारी आईसी के बराबर में रेजिस्टेंस रहती है छोटी छोटी, उन्हें भी हम उनका भी हमारा काम रहता है। तो वो तो पता नहीं है कि क्या काम रहता है, पर हमारा रेजिस्टेंस जो लगानी ज़रूरी है। अगर आपकी हट जाती है तो जिधर से हमारी सीधी है दूसरी रेजिस्टेंस को देख के लगा सकते हो आप। तो मैं दिखा देता हूँ आपको थिनर से सफा करने के बाद इसे चला के। तो फिर हम देखते हैं इसे चालू करके क्या दिक्कत थी इसमें, हमारी सही हो चुकी है या नहीं, और इसे आईसी को चेंज करने पर। तो आप ऐसे ही इसे चेंज कर सकते हो आईसी को, और ऐसे ही हटा सकते हो। ठीक है, अगर आपके ये प्रॉब्लम आती है कार्ड में आवाज़ की, ठीक है, वॉल्यूम की जो प्रॉब्लम आती है, तो हमारी उसमें आईसी ख़राब हो जाती है। तो हम इसे बंद कर लेंगे फिर। ठीक है, तो हम इसे बंद कर लेंगे जैसा हमने खोला था ऐसे ही। ठीक है, तो इसमें आपको जिग का ध्यान रखना है, क्योंकि इसमें जिग भी हमारे उल्टी सीधी लग जाती है। तो जिधर से हमारा 5 वोल्टेज लिख रहा हो और जिधर से हमारा 3.3 वोल्टेज लिख रहा हो, आपको उधर से लगानी है। ठीक है, उधर से सीधी रहती है हमारी जिग, ये 5 वोल्टेज या हमारी 3.3 वोल्टेज। और बाकी की तो आप देख सकते हो कार्ड पे लिखा रहता है या हमारे सप्लाई पे लिखा रहता है, उस पर आप देख सकते हो, उसके हिसाब से लगा सकते हो इनके जिग जो रहती है। और फिर हमारी आ जाती है पैनल वाली जिग। पहले मैं इसे लगा लेता हूँ जिनसे हमारी सप्लाई की जिग रहती है। सप्लाई की जिग लगाने के बाद फिर हमें लगानी है इसकी पैनल की। ठीक है, तो पैनल की लगा लेते हैं हम। पैनल की लगाने के बाद फिर इसे चेक करके देखते हैं हमारी ऑडियो वीडियो की लीड लगा के केबल लगा लेंगे। ठीक है, ऑडियो वीडियो की लीड लगाएंगे तो ये हमारा पैनल चल रहा है। तो हम इसे ऐसी ऑडियो वीडियो की लीड लगा के चेक करेंगे। तो मैं केबल लगा लेता हूँ पहले, इसमें आपको दिखा देता हूँ। केबल लगाने के बाद हमारा केबल सही लग चुका है। ठीक है, तो आप ऐसे ही इसे चेंज कर सकते हो आईसी को। यही चेंज करने का तरीका कि अगर आपके वीडियो में आपकी आवाज़ नहीं आती है, तो जैसे हमारा चैनल ये हमारा चल रहा है जैसे कि, तो मैंने इसमें लीड लगा ली है, तो हमारे ये चल चुका है। ठीक है, तो हमारी ये अब भी आवाज़ नहीं आ रही है इसकी। ठीक है, जो वॉल्यूम है हमारी उसमें आवाज़ नहीं आ रही है। ठीक है, जो उनसे मैं बदल के देख रहा हूँ सॉकेट में, फिर भी हमारी आवाज़ नहीं आ रही है। मैंने ये बदल के देख लिया है, तो अब भी हमारी आवाज़ नहीं आ रही है। देख सकते हो गाइस, मैंने सब चीज़ लगा रखा है इसमें, लीड भी और ये भी केबल भी। ठीक है, तो यहाँ पे भी लग रही है हमारी, फिर भी हमारी आवाज़ नहीं आ रही है। तो इसे फिर देखते हैं हमारे क्या दिक्कत है इसमें। तो मैं इसे एक तरफ रख लेता हूँ हम कैमरे को। तो इसे चेंज करके देखते हैं। फिर पहले जो सी हमारी ये आईसी रहती है, आईसी तो हमने चेंज कर ली, फिर भी वही दिक्कत है हमारी। तो आईसी चेंज करने के बाद हमारे पहले इसमें पिन आउट देखेंगे। आप देख सकते हो मैंने स्क्रीन पे लगा दिया है ये। आप इसकी 8 इसमें पिन देख सकते हो। हमारी 8वीं पिन जो रहती है VCC, जिसमें हमारी वोल्टेज ऑपरेट होती है आईसी में। ठीक है, एक ग्राउंड पे लगा के प्रोब को और एक इसकी पिन नंबर 8 पे लगा के। ठीक है, तो हमारी इस पे ऐसी वोल्टेज दिखा रहा है। और आनी चाहिए कितनी थी हमारी इसमें, 5 आनी चाहिए थी। 5 से ऊपर कितनी आ जा सकती है, या 10 आ सकती है। ठीक है, वैसे 5 से ऊपर नहीं आती है हमारी 3.3 वोल्टेज या 5 वोल्टेज। ठीक है, तो आप देख सकते हो इन वायर में जहाँ पे हमारे ये रेनबो वाले वायर लगे रहते हैं कलर वाले, तो उन पे आप वहाँ से प्रिंट करके या जंपर करके आप उसे लगा सकते हो 5 वोल्टेज को, तो ये ऑपरेट हो जाएगा ऐसी। तो मैं दिखा देता हूँ पहले इसे आपको कहाँ कहाँ से जंपर करना है। पिन नंबर 8 पे आईसी की, जैसे मैंने दिखाया था आपको फ़ोटो में। तो ये पिन नंबर 8 पे लगानी है आपको। पिन नंबर 8 पे आपको सोल्डिंग करनी है, वहाँ से जंपर उठाना है। और ये तरीका कोई नहीं बताएगा गाइस, हमारे चैनल पे मिल जाएगा और SK सर के चैनल पे भी मिल जाएगा आपको ये तरीका, और कोई नहीं बताएगा। ठीक है, तो ये हमारे ऐसे भी हमारी ऑडियो की जो आवाज़ रहती है हमारी, तो ये ऐसी चल जाती है। तो 5 वोल्टेज का तार ये हमारा ब्लैक वाला है, आप देख सकते हो गाइस, 5 वोल्टेज का तार। और फिर ये हमारे आईसी के 8वीं पिन से हम जंपर ले लेंगे, जो कि हमारे यहाँ पे वोल्टेज आ रही होगी। सबसे पहले मैं आपको वोल्टेज दिखा देता हूँ, पहले वायर बाद में लगाऊंगा आपको। ठीक है, तो मैं सोल्डिंग करने के बाद आपको पहले इसमें वोल्टेज दिखा देता हूँ, हमारे यहाँ पे वोल्टेज कितनी आ रही है।
तो आप देख सकते हो मैंने वायर लगा दिया है। तो अब मैं इसे चालू करके दिखाऊंगा पहले। तो ये हमारा चालू हो चुका है, ठीक है। तो देख सकते हो मैंने वहाँ पे लगा दिया था। तो ये हमारी आवाज़ आ चुकी है, ठीक है। देख सकते हो गाइस हमारे चल रहा है बढ़िया। तो आवाज़ सुनाई दे रही होगी गाइस आपको, जैसे मैं मंदी आवाज़ तेज़ कर रहा हूँ तो बढ़िया हमारा काम कर रही है। तो हम ऐसे ही कर सकते हैं। अगर आपकी आईसी हमारे बेर बदलने पे हमारी ये दिक्कत आ रही है तो हम इसे जोन सी पिन नंबर 8 रहती है VCC, उस पर हम प्रिंट करके जहाँ पे भी हमारी 5 वोल्टेज या 3.3 वोल्टेज आ रही होगी वहाँ पे हम उसे सही कर देंगे, ठीक है। वहाँ से हम प्रिंट कर देंगे 8 पिन नंबर से, और फिर हम दूसरे पे जहाँ पे 5 वोल्टेज आ रही होगी दूसरा प्रिंट वहाँ कर देंगे। आई होप गाइस आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम, जय हिंद।